नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सबका हिंदी की कक्षा में स्वागत है। आप सोच रहे होंगे कि आज हम नया क्या सीखेंगे। तो कुछ नया सीखने से पहले आप सब कुछ आवाज़ें सुनो। तो बच्चों, ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं? ये आवाज़ें आ रही हैं चिड़ियाघर से। तो चलो हम भी चिड़ियाघर की सैर करते हैं। जीव जंतु का अनोखा संसार, चिड़ियाघर में देखा कमाल। देखो तो ये नन्ही सी चिड़िया कैसे पंख फैलाकर मजे से उड़ रही है। और ये देखो, बंदर मामा तो बड़े मजे से उड़ती हुई चिड़िया को देख रहे हैं। डाल पे बैठा ये तोता कितना प्यारा लग रहा है ना? अरे अरे, ये क्या, जंगल का राजा शेर पिंजरे में बंद है। और ये देखो, हाथी राजा बहुत बड़े सूंड हिलाकर कहाँ चले। अरे अरे, ये तो मगरमच्छ है। इसके दांत कितने नुकीले हैं। ये पानी और जमीन दोनों जगह रह सकता है। और ये लंबी टांगों वाले जीव को तो देखो, इसे बगुला कहते हैं। ये भी पानी और जमीन दोनों जगह रह सकता है। और ये बतख है, ये पानी में तैर रही है। और इस नन्ही सी छोटी सी मछली को तो देखो, ये सिर्फ पानी में रह सकती है। तो बच्चों, आज आपने सैर की एक चिड़ियाघर की, जहाँ पे सारे जीव जंतु मिलजुल के रहते हैं। तो चलो जल्दी से अब मुझे बताओ कि पिंजरे में कौन बंद था? शेर या हाथी? बिल्कुल ठीक, पिंजरे में शेर बंद था। अब बताओ, सबसे बड़ा जीव कौन सा है? हाथी या मगरमच्छ? सोचो सोचो। सबसे बड़ा जीव है हाथी, बिल्कुल ठीक। तो बच्चों, आज हमने सैर की चिड़ियाघर की। तो आज आपका गृह कार्य है जीव जंतुओं के नाम याद करना। प्यारे बच्चों, अपना ध्यान रखना। हम जल्दी मिलेंगे। धन्यवाद।